नमस्कार दोस्तों, हिंदी लुकअप में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कान में आवाज़ आना या कान बजना, घंटी सीटी की आवाज़ आना, हवा की आवाज़ आना। और ऐसी आवाज़ कभी आती है और कभी नॉर्मल सुनाई देने लगता है। कई बार कानों में इस तरह की आवाज़ें सुनाई देना आम होता है, लेकिन यदि यह बार बार होने लगे तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कान के बजने का। कान में आवाज़ आना या कान बजना को मेडिकल भाषा में टिनाइटस के नाम से जाना जाता है। इसमें व्यक्ति को आसपास कोई आवाज़ ना होने के बावजूद कई प्रकार की आवाज़ें सुनाई दे सकती हैं, जैसे कि सीटी की आवाज़, खटखट की आवाज़, झिंगुर की आवाज़ या हवा की आवाज़ या कान का बजना या घंटी जैसी आवाज़ सुनाई दे सकती है। और इस समस्या के पीछे कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं। व्यक्ति की जीवन शैली, कम सोना, मानसिक तनाव अधिक होना, डिप्रेशन की समस्या होना। इसके अलावा कान में यदि इन्फेक्शन हो जाए या कान में मैल बहुत ज़्यादा जमा हुआ है, आपने कान की सफाई नहीं की, तो भी यह समस्या आ सकती है। तो ऐसे में कान में इन्फेक्शन होने पर या ये समस्या आने पर आपको लगता है कान में मैल इकट्ठा हो गया है, आपने काफ़ी समय से सफाई नहीं करवाई है, तो डॉक्टर से जाकर कान की सफाई कराएं। या इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन के लिए ज़रूरी दवा लें। कान में चोट लग गई है, सर्दी जुकाम हुआ है, तो ऐसे में भी कान के अंदर आवाज़ें या टिनाइटस होने की समस्या आपके साथ हो सकती है। ऐसे में एक बार आप ईएनटी डॉक्टर यानी कान नाक गला विशेषज्ञ के पास जाकर अपनी जांच करवा लें और सही समय पर सही इलाज ले लें। इसके अलावा ब्लड प्रेशर हाई होने के कारण भी आपको कान में दिल की धड़कन जैसी डप डप की आवाज़ आ सकती है। तो ऐसे में अपना ब्लड प्रेशर आप चेक करवाएं, और ब्लड प्रेशर यदि है तो उसकी दवाई आपको लेनी चाहिए, क्योंकि आपको बीपी जैसी समस्या का इलाज जल्द से जल्द लेना चाहिए, अन्यथा गंभीर परिणाम भी सामने आ सकते हैं। इसके अलावा घरेलू स्तर पर या अपने स्तर पर आप कुछ उपाय कर सकते हैं, जैसे पूरी नींद लीजिए। और यदि आप कम सोते हैं तो यह समस्या अधिक होगी, मानसिक तनाव, डिप्रेशन की अधिक समस्या होगी और आपको कान बजने की समस्या आ सकती है। अगर आप मोटे हैं तो आपको अपना वेट कंट्रोल करना चाहिए। मोटापे से ब्लड सर्कुलेशन प्रभावित होता है, जिसके कारण आपको कान में आवाज़ आने की शिकायत हो सकती है। कुछ नौजवान लड़के लड़कियां तेज ईयरफोन लगा करके हाई वॉल्यूम पर गाने आदि सुनते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है वॉल्यूम कम से कम रखें जितना आपको सुनाई दे। ज़्यादा यदि वॉल्यूम रखेंगे ईयरफोन्स का या मोबाइल का कानों के अंदर, तो ऐसे में आपको आगे चलकर कम सुनाई देना या सुनने की क्षमता खो जाना जैसी समस्याएं आ सकती है। और इस कारण भी आजकल बहुत टिनाइटस के केस बढ़ रहे हैं, तो वॉल्यूम को कंट्रोल करें। कान को साफ करने के लिए बार बार ईयरबड्स का प्रयोग ना करें। ऐसा करने से आप इन्फेक्शन और ज़्यादा अंदर कान में रगड़ रगड़ के पैदा कर लेते हैं। इन्फेक्शंस के अलावा आपको दूसरी भी समस्याएं आ सकती हैं, जैसे कि कम सुनने की समस्या। तो नियमित तौर पर कुछ हफ्ते या महीने के बाद आप जा करके डॉक्टर के पास जाकर कान की सफाई करवाएं। खुद से आप ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान ना रखें तो यही आपके लिए बेहतर होगा। कान में चोट लगी है तो तुरंत मेडिकल सहायता के लिए आपको जाना चाहिए ईएनटी डॉक्टर के पास। यदि आप ऐसी जगह पर काम करते हैं जहां पर शोर बहुत अधिक होता है, तो ईयर प्लग्स का यूज़ करें, जो कि कान पर लगाने के बाद आवाज़ को अंदर या शोर को अंदर आपके कान के जाने नहीं देती। नशा शराब का सेवन करने वालों को यह समस्या बहुत अधिक होती है, तो ऐसा ना करें। आप शराब और नशा जितना हो सके दूर रहें, और इसके लिए मेडिकल हेल्प ले सकते हैं नशा छोड़ने के लिए। और एक बात आपको ध्यान रखनी है कि मानसिक तनाव को कंट्रोल करें। यदि आपको स्ट्रेस है, एंजाइटी, डिप्रेशन की समस्या है, तो ध्यान योगा द्वारा उसे कम करें, और नहीं कम होता तो किसी मनोचिकित्सक के पास जाकर उसका इलाज करवाएं, ताकि आपको और अधिक गंभीर समस्याएं शारीरिक ना हो पाए।
नियमित एक्सरसाइज करें और आप अच्छी डाइट रखें, हेल्दी लाइफस्टाइल रखें और बिल्कुल अपनी जीवन शैली को हेल्दी बना लें, क्योंकि आजकल की हवा और खान पान बहुत ही ख़राब होता जा रहा है। तो ऐसे में आपको अपना ध्यान ज़्यादा से ज़्यादा रखना चाहिए। और यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो घरेलू इलाज के चक्कर में ना पड़ें, सही जांच करवाएं सही डॉक्टर के पास, और इलाज लेना ही समझदारी होगी। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी टिनाइटस यानी कान बजने के बारे में। आशा करते हैं यह जानकारी आपको जागरूक करने में काम आए। और आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।